ज्वालामुखी वॉल्केनो कैसे बनता है? सिंपल एक्सप्लेनेशन। ज्वालामुखी तब बनता है जब पृथ्वी के अंदर का गर्म पिघला हुआ पत्थर मग्मा बाहर निकालने का रास्ता ढूंढ लेता है। स्टेप बाय स्टेप समझिए। पृथ्वी के अंदर ज्यादा गर्मी और प्रेशर होता है। अंदर रॉक्स पिघाल कर मग्मा बन जाते हैं। प्रेशर बढ़ता जाता है। मग्मा पर बहुत ज्यादा